क्लास 7 साइंस आई एम आर एस प्रसाद सर. टुडे योर चैप्टर 1 दैट इज द लाइफ ऑन अर्थ. दैट इज क्वेश्चन आंसर. लेट अस स्टार्ट. देयर इज अ लिजार्ड व्हिच इज फाउंड इन डेजर्ट. सो इट इज कॉल्ड एज डेजर्ट लिजार्ड एंड इट इज द सील व्हिच ईट द बिग फिशेस. नाउ इट इज अ फूड चेन. That is the ocean plant and algae which is eaten by the small animals and small animals eaten by the big animals and small fishes and it is also eaten by the big fishes and big fishes also eaten by the seal and seal is eaten by the polar bear. So it is called as the chain food chain. So as you see here, plant is eaten by insects and insects are eaten by bats and bats is eaten by the havoc and owls. So this is the food chain and both food chain and the number of food chains make a food web. So you can see that is a bat. It is your bat. You can see it is a member of food chain. Now come to the fill in the blanks. ये fill in the blanks है. देखो इसको कैसे भरना है. Compared to a country, there is more. Found in the earth environment. So deserted. यानी कि diversity found होना चाहिए पे. So you can write the diversity. Yes. Now the first is completed. Now second. In comparison to a normal environment, organisms are found in desert and the cold regions. So that is the less. You have to put less. Now see is many long are found in ocean. So that is the chains. You can write here chains. Now come to the D part. Some animals doesn't have to drink water because they get sufficient water from food. So यहाँ से food से भी water मिल जाता है हमको बहुत सारा. So क्यों लेंगे. चलते हैं next पे. So you can see here, living organisms need food, air and water to live. Second है, living organisms live in different environments. Living beings are found in large number at places where they can easily get things required for life. So desert and polar regions are respectively very hot and very cold. So therefore the number of living organisms found in these places is very small. So living organisms are connected to each other through food chain. A food chain always start with a plant. Food chain is in desert. Desert की food chain ये दिखा रहे हैं. Plant से ही start होते हैं क्योंकि ये जो है प्रोसेसर होते हैं. They can move, make their food with the photosynthesis. So plants is eaten by desert. Insects and desert insects are eaten by lizards and rats, and lizards and rats are eaten by havoc and owl. So there is a food chain in a polar region. Polar region पे food chain क्या है? Small plants and algae are eaten by the very small animals, and very small eaten by the very small animals are eaten by the bigger animals and small fishes, and bigger small and bigger animals and small fishes eaten by the big fishes eaten by the seal and seal is eaten by the polar bear. So other food chain. So you can see here plants which is eaten by insects and insects eaten by the bats and bats eaten by the havoc and owls. So on earth organisms live in different conditions. The place where organisms live and the reproduce is called their habitat. ध्यान रखना इसको हैबिटेट करते हैं जहां पर ये रहते हैं. सभी ऑर्गेनिज्म रहते हैं और रिप्रोडक्शन करते हैं अपनी जैसी स्पीशीज को तैयार करते हैं. सो बॉडी स्ट्रक्चर्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म लिविंग इन डिफरेंट हैबिटेट्स गेट्स मॉडल सो दैट दे कैन लिव इन द दैट हैबिटेट विदाउट एनी डिफिकल्टी. दिस इज कॉल्ड एज एडॉप्शन. जो जहां रहता है वो उसके रहने योग्य अगर बन जाता है तो उसी को कहते हैं एडॉप्शन. चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिल इन द ब्लैंक्स. इसमें क्या क्या बताना है. फर्स्ट है देयर इज एसेंशियल रिक्वायर्ड ऑफ लाइफ आर. क्या क्या है रिक्वायर्ड हमारे पास. फूड वाटर एंड एयर. सो यू हैव टू राइट एयर फूड
वाटर एंड एयर. नाउ सेकेंड है, फर्स्ट वन इज कंप्लीट. सेकेंड, इन डिजर्ट डेज आर वेरी एंड नाइट्स आर वेरी. सो डेज में क्या होता है, हॉट होता है बहुत कुछ, और नाइट में बेचारा कोल्ड होता है, मर जाते हैं ठंड से मर जाते हैं. सेकेंड है, लिविंग ऑर्गेनिज्म आर लिंक्ड टू ईच अदर थ्रू. कैसे जुड़े रहते हैं ये सब एक दूसरे से, फूड चेन से जुड़े रहते हैं. सो इट इज फूड चेन. नाउ थर्ड वन इज द प्लेस वेयर लिविंग ऑर्गेनिज्म लाइव एंड रिप्रोड्यूस इज कॉल्ड हैबिटेट बोलते हैं. तो हैबिटेट नाउ थर्ड वन ड्यू टू लिविंग ऑर्गेनिज्म लाइव इन देयर हैबिटेट विदाउट एनी डिफिकल्टी. तो सबसे बड़ी चीज है फूड इसकी, FOOD. सो यू कैन फूड दिस. नाउ कम टू द नेक्स्ट, आइडेंटिफाई ट्रू एंड फॉल्स स्टेटमेंट फ्रॉम द फॉलोइंग एंड करेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट एंड री राइट इट. सो हियर यू कैन सी, फर्स्ट वन इज देयर इज वाटर ऑल अराउंड इन अ डिजर्ट. ये फॉल्स है क्योंकि हर तरफ डिजर्ट में पानी नहीं होता है. फॉल्स स्टेटमेंट को मैं बाद में लिख के दिखाऊंगा. सी प्लांट्स रेस्पायर बाय टेकिंग ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर. ये भी फॉल्स है, सी प्लांट्स नहीं लेते हैं ऑक्सीजन. नाउ सी है, मेजर कार्निवोरस एनिमल्स ऑफ आर्टिक रीजन आर रैट्स डियर एंड रैबिट. ये भी फॉल्स है क्योंकि ये रीजन में नहीं रहते हैं. ओके, नाउ डी है, एनिमल्स लिविंग इन द आर्कटिक रीजन हैव हेयर ऑन देयर बॉडीज. ये ट्रू है आपका, ये ट्रू है, इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी. नाउ ई पार्ट्स, ऑर्गेनिज्म लिविंग इन आर्कटिक और डेजर्ट रीजन कैन लाइव इन अवर हैबिटेट. ये भी फॉल्स है क्योंकि हमारे हैबिटेट में नहीं रह पाएंगे. नेक्स्ट देखते हैं, इसके आंसर की तरफ चलते हैं. तो पहला रॉन्ग था, क्यों था, देयर इज अ वाटर ऑल अराउंड इन अ डिजर्ट, सो इट इज रॉन्ग. सो यू कैन राइट द करेक्ट आंसर, देयर इज सैंड एंड अराउंड इन अ डिजर्ट. सो देयर इज सैंड ऑल अराउंड इन अ डिजर्ट, यू कैन राइट. तो बी में क्या था, बी में था सी प्लांट्स रेस्पायर बाय टेकिंग इन ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर. ये भी फॉल्स था स्टेटमेंट, मैंने बताया था आपको, इसको आंसर लिखना सही करके. सी प्लांट्स By taking in oxygen dissolve in a sea water के अंदर होता है. सी देखते गलत था, क्या था इसमें, major carnivorous animals of arctic regions are red deer and rabbits. तो ये गलत था इसका, गलत मैंने बता दिया था. सो यू कैन राइट हियर करेक्ट आंसर, major heavier herbivorous animals of Africa arctic region are rats deer and ऑर्गेनिजम्स लिविंग इन आर्कटिक और डेजर्ट रीजंस कैन लाइव इन अवर हैबिटेट. तो ये भी फॉल्स था हमारा स्टेटमेंट. इसमें देखिए क्या लिखना था, ऑर्गेनिज्म लिविंग इन आर्कटिक और डेजर्ट रीजंस कैन नॉट सर्वाइव इन अवर हैबिटेट. हमारे हैबिटेट में नहीं रह सकते हैं क्योंकि मर जाएंगे बेचारे. तो सेकेंड है, ये वाई डोंट We see desert and the whale, यानी भून बोलते हैं इसको, ड्रिंक वाटर. ये बेचारे पानी क्यों नहीं पीते हैं desert? तो इसका आंसर है, desert भून and other animals are not seen drinking water because they get sufficient water from the food. ये food से ही प्राप्त कर लेते हैं. They eat and do not need to drink water. इसलिए इनको पानी पीने की जरूरत नहीं पड़ती है. बी है, वेयर डज द ट्री ग्रोइंग फ्रॉम अ वेल गेट वाटर एंड मिनरल फ्रॉम. कहां से पानी मिलता है पेड़ों को वो बताना है. रूट्स ऑफ ट्री ग्रोइंग विद अ वेल आर वेरी लॉन्ग एंड गोज इनसाइड द अर्थ इन द डायरेक्शन वेयर देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ गेटिंग वाटर एंड मिनरल एंड ऑब्टेन मिनरल सॉल्ट एंड वाटर. जड़ें जो होती हैं पेड़ों की वो पानी की तह तक पहुंच जाती है वहां से मिनरल्स और वाटर्स लेने के लिए. नेक्स्ट है, वाई आर मोस्ट ऑफ एनिमल्स फाउंड इन आर्कटिक रीजन व्हाइट इन कलर. क्यों होते हैं आर्कटिक पर पाने वाले जानवर जीव जंतु जो भी होते हैं व्हाइट कलर के होते हैं, क्योंकि सुरक्षा उससे बनी रहती है. वो हमेशा सेफ रहते हैं, जो एनिमल रहते हैं उन्हें ढूंढ नहीं पाते हैं. सो दैट इज द रीजन. तो आर्कटिक रीजन आर सो कॉल्ड दैट इट इज कवर्ड
विद अ थिक कोट ऑफ स्नो ऑलमोस्ट ऑल ईयर अराउंड, पूरे साल भर वर्ष भर पूरी बर्फ से ढकी रहती है। फर्स्ट अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट हेयर एंड टू प्रिवेंट फ्रॉम एनिमीज मोस्ट ऑफ द एनिमल्स फाउंड इन आर्कटिक रीजंस आर व्हाइट इन कलर। उस बर्फ से बचने के लिए ये व्हाइट कलर की लेते, देखो पोलर बियर है बिल्कुल व्हाइट कलर का ही दिख रहा है आपका, तो पोलर बियर का कलर आपका बिल्कुल व्हाइट है जिससे कि वो बर्फ में छिप जाए पता भी ना चले। नेक्स्ट है थिंक एंड राइट अ फूड चेन विच स्टार्ट इन ओशियन बट एंड्स ऑन अर्थ। तो ओशियन में तो प्लांट्स और एल्गे ही होते हैं, वहां से शुरू होगा और पोलर बियर तक आ जाएगा अर्थ तक। द फूड चेन विच स्टार्ट इन द ओशियन बट एंड्स ऑन द अर्थ इज एज फॉलोस। फर्स्ट है ओशियन प्लांट्स एंड द एल्गे विच इज ईटन बाय द स्मॉल एनिमल्स एंड स्मॉल एनिमल्स ईटन बाय द बिग एनिमल्स एंड स्मॉल फिशेस and big animals and small fishes eaten by the big fishes and big fishes eaten by the seal and seal is eaten by the polar bear and polar bear कहाँ रहता है, अर्थ पे रहता है, तो अर्थ पे खत्म होती है। चलिए नेक्स्ट है मेक अ फूड चेन ईच फॉर द डिजर्ट एंड फॉर द ओशियन। तो इट इज योर आंसर फूड चेन इन अ डिजर्ट, तो प्लांट्स विच इज ईटन बाय द डिजर्ट इंसेक्ट एंड डिजर्ट इंसेक्ट ईटन बाय द lizards एंड द rats and the grass and the rats are eaten by the havoc or owl. The food chain in an ocean. Ocean में देखते हैं food chain क्या है। So ocean plants and the algae are eaten by the small animals and small animals are eaten by the big animals and the small fishes and the big animals and small fishes eaten by the big fishes and the big fishes eaten by the seal and seal is eaten by the polar bear. Living organisms get modified according to the environment in which they live. If the environment on the earth becomes the same everywhere, so how would be the living organisms affected? Write in your own words. So you can write your answer. If the environment on the earth becomes the same everywhere, then the way of living of organisms, their behavior, their nature, structure, food and habitat all around have been similar. सब जगह सेम हो जाएगा। Write in your own words how bird found in the cage are dependent on the plants growing outside the cage. So it is your answer. Birds live in the cage for their self defense. अपने बचने के लिए करता है वो ऐसा रहता है। The remains safe in the dark cage from the predators during the day. दिन के दिन में बचने के लिए अपने दुश्मनों से बचने के लिए छुपा रहता है। They come out in the evening to search for the food and obtain their food and water from the plants and water sources outside the cave. तो उनकी गुफा से जो बाहर है जहां भी सोर्स होते हैं वहां ये पहुंच जाते हैं बेचारे। चलिए नेक्स्ट है हाउ वुड पोलर बियर बी इफेक्टेड इफ ऑल द एल्गे ऑन द सरफेस ऑफ द ओशियन डिसअपीयर। अगर एल्गे सरफेस पे सारी डिसअपीयर हो जाए ये पोलर बियर कैसे इफेक्टेड होगा, ये इसका आंसर देना है। इफ ऑल द एल्गे ऑन द सरफेस ऑफ द ओशियन डिसअपीयर देन फूड चेन विल बी ब्रेक, food of small organisms will not be available which will end their life. So due to this fish will not get their food which will end their life. Thus seal will not obtain food and they will die. These species of polar bear will become extinct due to non-available of the food. Now what is the adaptation? Adaptation क्या है इसको भी बताना है। तो आंसर है body structure of a living organism living in different habitats gets modified so that they can live in that habitat without any difficulty. This is called as adaptation. जैसे कि कानी मछली गुफा में इस वक्त रहती है। चलो एग्जाम्पल है organism living in the desert can survive in a very little water and can tolerate extensive heat. What is meant by the diversity in living worlds? Diversity बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये वर्ड
बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस है. सो देयर आर बिग डिफरेंसेस इन द बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स फाउंड ऑन द अर्थ. सो दीज डिफरेंसेस आर रिफर्ड टू अ डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड. नाउ व्हाट इज हैबिटेट. हैबिटेट मैंने बता दिया था. सो द प्लेस वेयर ऑर्गेनिज्म लिव एंड रिप्रोड्यूस इज कॉल्ड देयर हैबिटेट. रहने वाला घर है इसका बेचारा, जहां पे रह सकता है. चलिए नेक्स्ट देखते हैं. हमारा फिल इन द ब्लैंक एक और है हमारे पास अभी. तो फर्स्ट है इंडिया इज सराउंडेड बाई ऑन द साइड एंड द नॉर्थ देयर आर. बताना है इसमें क्या क्या है. तो पहले ये ओशियंस लेते हैं. फर्स्ट वाले में ओशियंस भरना है आपको. नाउ सेकंड में हिमालयाज, चारों तरफ एसी से घिरा हुआ ये. ओशियन से और हिमालय से घिरा हुआ है बेचारा हमारा इंडिया. चलिए देखते हैं सेकंड क्या है. इन द डिजर्ट देयर इज एवरीवेयर एंड इज ऑलवेज स्केयर. तो देखना है क्या है. सैंड और वाटर भी अधिकतर है यहाँ पे. तो सैंड एंड वाटर. चलिए नेक्स्ट है थर्ड. लिविंग ऑर्गेनिज्म कैन नॉट सर्वाइव विदाउट. इसके विदाउट नहीं कर सकते. फूड एक तो नहीं होना चाहिए. फूड हमारा फूड वाटर एंड एयर आएगा यहाँ पे. फूड वाटर यह अलग ही भरवा दिया मैंने. एंड एयर दोबारा मैं भर के दे रहा हूं. ये द बियर्स फाउंड इन आर्कटिक रीजन आर कैसे होते हैं. ये व्हाइट एंड ह्यूज होते हैं. क्या होता है ये व्हाइट एंड ह्यूज. भारी बर्तन होते हैं बेचारे, बड़े होते हैं इन साइज. फिफ्थ है स्मॉलर ऑर्गेनिज्म आर ईटन बाई. स्मॉलर इजन इज लिटन बाई लिविंग ऑर्गेनिज्म. फूड जैसा आ जाएगा इसमें. लिविंग ऑर्गेनिज्म. और क्या है बिगर देन द फैट मेकिंग लॉन्ग फूड चेन. यहां पर क्या आएगा फूड चेन. एस भी लगा देना बच्चे. ये लेसन आपका समाप्त हो रहा है बच्चे. नीचे आपको ये लाल रंग का बटन दिखाई दे रहा है, इसको दोबारा सब्सक्राइब कर लेंगे जिससे जिससे आपको वीडियो अच्छे अच्छे मैं भेज सकूं. और मेरी वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट्स भी करेंगे जिससे मुझे पता चले कि आप लोग मेरी वीडियो कैसा पसंद कर रहे हैं. और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को शेयर करना है जिससे ज्यादा बच्चों को फायदा हो सके. और बेल आइकन को भी दबा देंगे जिससे कि मैं जैसे ही वीडियो डालूंगा वैसे ही मेरा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा. थैंक यू, हैव अ नाइस डे. इसी के साथ मैं आर एस प्रसाद सर आज का वीडियो यही समाप्त करता हूँ. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही.